हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे फीवर, कफ एंड कोल्ड। ये तो आप सब जानते हैं कि मौसम चेंज हुआ नहीं कि किसी को भी बुखार आ गया, नज़ला जुकाम स्टार्ट हो गया। और जैसे ही कंडीशन स्टार्ट होती है, एक के बाद एक घर में सब अफेक्ट होना शुरू हो जाते हैं, सब इससे मुतासर होते हैं। तो ऐसा क्या करें कि हम इससे मुतासर ना हो। सबसे पहली बात, जैसे ही सर्दियाँ आएँ अपने आप को कवर करके रखें, ढाँप के रखें, सॉक्स का इस्तेमाल करें यानी मोज़े पहने आप। और ठंड से बचने की जितनी भी एहतियाती तदाबीर हैं उनको इख्तियार करें ताकि आप ठंड से बचे रहें और आपको दवाई लेने की ज़रूरत ना पड़े। और अगर आपको दवाई पीने की ज़रूरत पड़ जाती है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं। आज हम आपको बताएंगे कोल्ड, कफ एंड फीवर के लिए क्या क्या आप यूज़ कर सकते हैं। मैं ऐसी 5 मेडिसिन आपको आज बताने वाली हूँ जो कि आपको डेली यूज़ में बहुत ही अच्छी रहेंगी। आप चाहें तो इसको मंगवा कर अपने घर में एज अ प्रिवेंटिव रख सकते हैं कि जब भी आपको ज़रूरत पड़े आप इसका इस्तेमाल कर लें। और इसका जो है बिल्कुल भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बहुत ही सेफ़ है, हम बच्चों को भी आसानी से दे सकते हैं। तो आइए बात करते हैं वो कौन सी 5 मेडिसिन हैं जो कि आपको बहुत ही हेल्पफुल होंगी इस कंडीशन में। सबसे पहली मेडिसिन है हमारी एकोनाइट नेप्लेस 30। ये बहुत ही अमेजिंग रेमेडी है इमरजेंसी कंडीशन हो। एकोनाइट में सबसे अच्छी बात यह है और सबसे मेन बात यह है, अचानक कोई भी चीज़ बहुत ही अचानक आपको हो गई तो ऑन सेट है, अभी स्टार्ट हुई, इनिशियल स्टेज पे है। एक तो है अचानक हो जाना, दूसरा पॉइंट है ऑन सेट है, अभी स्टार्ट हुई है। उसमें ये बहुत ही अच्छी काम करती है, चाहे वो पूरी बॉडी की कोई भी इमरजेंसी कंडीशन हो। सडन एंड वायलेट कंडीशन, अचानक हुई और वायलेट है, बहुत तेजी के साथ किसी भी तरह की बीमारी का आप पे हमलावर हो जाना, तो उसमें आप ये मेडिसिन जो है बहुत अच्छी काम करती है, उसमें आप इसको यूज कर सकते हैं। आप जैसे कि इसकी मिसाल यूँ ले लें कि जैसे अभी ठंड आना स्टार्ट हुई, अब आप घर से बाहर गए, अभी ठंडी हवा चली और फौरन से आपको नज़ला हो गया, तो आप ये मेडिसिन लेंगे तो आप बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। इसके साथ साथ आपको बॉडी पेन हो रहा है, बॉडी एक हो रहा है, उसके लिए भी ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। आप सर्दी, नज़ला, जुकाम हुआ और अचानक से बुखार हो गया, उसके लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। अचानक आपको हवा लगने की वजह से ड्राई कफ हो गई, खांसी हो गई, सूखी खांसी, उसके लिए भी बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट्स देंगी। इसके अलावा आपको रनी नोज़ भी हो रही है, अब आपको बुखार भी हो गया, खांसी भी हो गई, नज़ला हो रहा है, नाक बह रही है आपकी, छींकें आ रही हैं, आपको एकदम ठंडी हवा लगी, अचानक से छींकें आना स्टार्ट हो गई, स्नीजिंग स्टार्ट हो गई, आपकी आंखों में बेचैनी और जलन स्टार्ट हो गई। इनिशियल कोल्ड एंड कफ और फीवर, सबसे आसानी से इसको यूं समझ लें, बिल्कुल स्टार्टिंग में, बिल्कुल इनिशियल बेसिस पे जब कोल्ड एंड कफ एंड फीवर आपको स्टार्ट हो जाता है और बॉडी में पेन स्टार्ट हो जाता है, जब आपने एकोनाइट 30 का इस्तेमाल करना है। इस्तेमाल कैसे करना है, 1 घूंट पानी लीजिए, उसमें 5 कतरे ऐड कीजिए मेडिसिन के और इसको पी लीजिए। दिन में 3 मरतबा इसका इस्तेमाल करना है। अगर आपकी कंडीशन बहुत ही इनिशियल है, अभी इस बिल्कुल स्टार्ट ही हुई है, तो 5 से 7 दिन इस्तेमाल करें, इससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। हमारी दूसरी मेडिसिन है फेरम फॉर 6x। ये टैबलेट फॉर्म में आती है। इसको यूज़ कैसे करना है, ये बुखार के लिए तो बहुत ही अमेजिंग और ग्रेट रेमेडी है। इसके अलावा ये आपका जो ब्लड है उसको भी बढ़ाती है। आपके अगर आयरन डेफिशिएंसी है, आपको ब्लड की कमी है, उसमें भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती है क्योंकि इसमें फेरम है। हम इसको सेकंड नंबर पे लेते हैं। एकोनाइट जो है बिल्कुल स्टार्टिंग, अभी बिल्कुल स्टार्ट हुआ, पहला स्टेप है आपके कोल्ड एंड कफ फीवर का, उसके लिए बहुत अच्छा है। अब अगर आपका पहला स्टेप नहीं है, सेकंड स्टेप पे आप हैं, अभी स्टार्ट होने के 1-2 दिन बाद आप मेडिसिन लेना चाह रहे हैं, जब आप फेरम फॉस 6x का इस्तेमाल करेंगे। कैसे इस्तेमाल करना है, बच्चों में 2 टैबलेट दिन में 3 मरतबा और बड़ों में 4 टैबलेट दिन में 3 मरतबा। इसके अलावा हम बात करते हैं आर्सेनिक एल्बम 30। आर्सेनिक एल्बम 30 आपने कब लेना है, ये हमारी कंडीशन आ जाती है क्रॉनिक पे, नज़ला हुआ, आपने मेडिसिन नहीं ली, आपने कहा ठीक हो जाएगा, फिर अब आहिस्ता आहिस्ता इतना बढ़ गया कि वो कंजेशन हो गया, जमना शुरू हो गया, म्यूकस जो है, नज़ला, बलगम वगैरह जो है वो अंदर जमना शुरू हो गया। जब आप इसको ये वाली रेमेडी को लेंगे आर्सेनिक एल्बम 30 को, इसमें क्या होगा कि क्रॉनिक होना चाहिए, जब आपको नज़ला हो रहा है उसमें ये बहुत अच्छा काम करेगी। इसके अलावा रनी है, नाक बह रही है आपकी लेकिन थिक डिस्चार्ज है, मोटा डिस्चार्ज है, जलन है, आंखों में जलन, अजीब सी कैफियत, गले में दर्द और वार्म डिस्चार्जेस हैं, जो भी डिस्चार्ज निकल रहा है, जो भी सिक्रेशन आपकी निकल रही है नाक से, आँख से, वो गर्म है। जैसे हम कहते हैं नज़ला हो गया, आंखों से गर्म पानी निकल रहा है, जिस बिल्कुल इसी तरह। ये आपको, जैसे कि आपको खांसी भी हो गई अब, लेकिन खांसी कब हो रही है, जब आप रात में लेट रहे हैं, रात में लेटने के टाइम आपकी खांसी जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो उसके लिए आर्सेनिक एल्बम 30 बहुत ही अच्छी रहती है। इसको आप 5 से 7 दिन इस्तेमाल करें और उसका आपके बहुत ही अच्छे रिजल्ट। नंबर 4 है यूपिटोरियम पर्फ 30। यूपिटोरियम पर्फ 30 बहुत ही अमेजिंग रेमेडी है।
आप ये समझ लें कि आपका जिस्म बुखार से टूट रहा है, नज़ला ज़ुकाम इतना हो गया है, आपका जिस्म टूट रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे हड्डियां जो है अभी टूट जाएंगी, इतना आपको दर्द हो रहा है, इतनी शिद्दत का। उसके लिए यूबिटोरियम पर्फ 30 जो है बहुत अच्छी रेमेडी है। इसके अलावा ये हाई फीवर में बहुत ही अच्छा काम करती है। आपको तेज़ बुखार हो गया है, गला ऐसा लग रहा है अंदर से किसी ने छील दिया और स्क्रैपिंग कर दिया आपके गले में, हॉर्सनेस हो गई है, आपकी आवाज़ भारी हो गई नज़ला जमने की वजह से, आपको जो लंग्स हैं, आपके जो फेफड़े हैं, लंग्स, उसमें क्या है, खिंचाव, कॉन्स्ट्रिक्शन हो रही है, आपको सीने में दर्द हो रहा है, इतना ज़्यादा आपको म्यूकस अंदर जमा हुई है, आप खांसी खा रहे हैं, आपको खांसी आ रही है लेकिन आप सीना पकड़ के, जैसे बच्चे भी हैं सीने पकड़ के खांसी खा रहे होते हैं, उनको क्या होता है, बहुत ज़्यादा जमाव हो जाता है अंदर, जिसकी वजह से उनको इतनी तकलीफ अंदर महसूस हो रही होती है। आपका जो ट्रैकिया है, जो गले की नाली है, वो बहुत ज़्यादा दर्द करती है, पेनफुल हो जाती है, बेचैनी सी कैफियत हो जाती है। उसके लिए यूबिटोरियम पर्फ 30 बहुत ही अच्छी रेमेडी है। 5 कतरे इसके इस्तेमाल करें, 1 घुट पानी लें, उसमें 5 कतरे इसके ऐड करें और दिन में 3 मरतबा इसको इस्तेमाल करें। हमारी लास्ट मेडिसिन है एंटीमोनियम टर्ट 30। एंटीमोनियम टर्ट 30 जो है वो रेस्पिरेटरी के लिए बहुत ही अमेजिंग है। आप इसको इस तरह समझ लें, जितने भी सीने की कंप्लेंट्स हैं, सीने का जम जाना, कंजेशन का हो जाना, बलगम, नमूनिया, एस्थमा, सब में एंटीमोनियम टार्ट बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स देती है। एंटीमोनियम टार्ट के लिए हम क्या करेंगे, जब हमें खांसी हो रही है और हमें विजलिंग साउंड आ रहा है, जिससे घर घर की आवाज़ आ रही है, स्पूटम निकल रहा है, बलगम निकल रहा है, लेकिन कितना, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा मिकदार में निकल रहा है और हमें सांस लेने में बहुत मसला हो रहा है बलगम अटकने की वजह से, तो इसलिए हम इसको इस्तेमाल करेंगे। और इसके अलावा जो बलगम निकल रहा होगा वो थिक होगा, गाढ़ा बलगम होगा। एंटीमोनियम टार्ट जो है आपको बहुत ही अच्छा रिलीफ देगी, इससे आपका जो बलगम है, जो जमा हुआ है अंदर, वो बाहर निकलेगा ईजीली। आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो, और अगर बच्चों को देंगे तो उनको भी बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। उनका जो ट्रैकिया है, जो पेन वगैरह उनको हो रहा है, उसमें भी बहुत रिलीफ होगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। कोई और बात जानना चाहते हैं या किसी टॉपिक के बारे में आप चाहते हैं कि वीडियो बनाया जाए, उसको कमेंट में ज़रूर मेंशन करें। थैंक यू सो मच।